मकान तो आपने बहुत से देखे होंगे, पर आपने कभी ऐसे मकान के बारे में सुना है जो बहुत डरावना था? लखनऊ का ओएल हाउस। जानता हूँ इस मकान के बारे में कभी किसी ने नहीं सुना, पर इस वाली शॉर्ट वीडियो में आपको मैं कुछ ऐसी रहस्यमय बातें बताऊंगा इस मकान के बारे में, जिसे शायद सुन के आप लोगों की रूह तक कांप जाएगी। 1857 की बात है। विद्रोह की आग इतनी पहुंच गई कि वो लखनऊ तक पहुंच गई थी, और उसके बाद में विद्रोह में जिन जिन लोगों की मौत हुई थी ना, वहां पे एक कुआं था, और उसके बाद में उस कुएं के अंदर वहां पे लोगों की लाशों को वहां पटक दिया था। इसके बाद में लखनऊ यूनिवर्सिटी के वीसी का परिवार वहां पे रहने के लिए आया, और उसके बाद में उनका एक बेटा था, बेटा एक बेटी, और बेटे की रहस्यमय तरीके से मौत हो गई थी। इस घटना के बाद लोगों के मन में डर की बातें फैलने लगी। रात होते ही कई लोग बताते कि इस घर के आसपास कदमों की हल्की हल्की आवाज सुनाई देती है, और कुएं के पास अजीब सी आवाज सुनाई देती है। जो भी इंसान कुएं के पास जाता ना, उसे बस ये आवाज सुनाई देती, आजा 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 करके। आज ये इमारत बस एक ढांचा बन के रह गई है। यहाँ कई वर्षों से कोई भी नहीं रहता। दिन में तो बहुत चहल पहल होती है आसपास की जगह में, बट रात होते ही यहाँ पे पूरा इलाका सूना पड़ जाता है, और इस घर के अंदर से आवाजें आ जाती है। अगर आप इस घर के सामने जाते हैं ना, तो आपको ऐसा महसूस होगा कोई आपको अंदर की तरफ खींच रहा है, बुला रहा है। अगर आपने उस कुएं के अंदर खुद की परछाई देख ली, तो हो सकता है वो इंसान या जो भी है अंदर, वो आपको बोलने की पूरी पूरी कोशिश कर रहा हो।